यदि आपको खांसी की प्रॉब्लम रहती है, जब आप ठंडा खा लेते हैं या चेंज ऑफ वेदर के कारण आपको खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है, या बाहर से आते हैं, खासकर बच्चे बाहर धूप से आते हैं और आते ही ठंडा पानी पी लेते हैं और उनके गले में खसखस खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है, तो होम्योपैथिक में बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है ब्रायोनिया 30। ब्रायोनिया 30 खासकर उन पेशेंट के लिए भी इफेक्टिव होती है जिन्हें ड्राई कफ रहता है और चेस्ट में पेन भी बना रहता है, हैवीनेस फील होता है चेस्ट में, और खांसी जो है रात में बहुत तेज़ हो जाती है। ऐसे पेशेंट के लिए ब्रायोनिया 30 बहुत असरदार मानी जाती है। तो आप इसकी 2-2 ड्रॉप डायरेक्ट टंग पर ले लीजिए, और अगर बच्चों को प्रॉब्लम है तो उन्हें 1 ड्रॉप डायरेक्ट टंग पर दिन में 3 बार दे दीजिए। बहुत जल्दी उन्हें खांसी से राहत मिल जाएगी।